आज हमने एक सेब के पेड़ की शहादत करी है। फुल मेहनत चली हुई है इस टाइम। और कल रात को काफी ज्यादा हैवी स्नोफॉल हुई और पानी बिल्कुल यहाँ पे टंकी में जम चुका है। और आज डेट हो गया 28। वैसे तो धूप काफी निकली हुई है, बट हम आग जला के स्नो को इस तरह से लेके पानी में डाल रहे हैं और इसको कर रहे हैं गर्म, ताकि हम इस पानी को यूज कर सके। तो ये कंडीशन है अभी राइट नाउ मनाली की। तो जो भी अगर आने का प्लान कर रहा है भाई, अभी रुक के आना, वीडियोस देख के घर पे एंजॉय करो, आगे के लिए कनेक्टेड रहे। जैसे ही मौसम सही होगा और स्नो का जो लेवल है थोड़ा कम होगा, फिर हम आपको अपडेट देंगे, तब आप आके यहाँ पे स्टे करना। और अभी हम है द एस्थेटिक नेस्ट मनाली में। स्टे ट्यून्ड फॉर नेक्स्ट अपडेट।